हेलो दोस्तों, ये पीसीबी है डक टेबल की। ये 2 मोटर चल रही है इसकी, और ये कंप्रेसर चल रहा है। इसमें मुँह लगा रखा हमने, बोला कंप्रेसर चल रहा है। और ये डिस्प्ले में 18 टेम्परेचर का रखा है, और ये दोनों मोटर साथ चल रही है फर्स्ट क्लास। और ये भाई लेकर आए हमारे। भाई कहाँ से लेकर आए? यही सुखदेव बिहार। उधर से। थैंक यू भाई।